नमस्कार दोस्तों। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सर्दी खांसी व ज़ुकाम कैसे होता है। दोस्तों, जब मौसम में अक्सर बदलाव होता है तब हमें ये समस्या आती है। अधिक सर्दी व खांसी होने पर अक्सर हमारे गले में इन्फेक्शन हो जाता है और इन्फेक्शन की वजह से हमारे गले में दर्द होना शुरू हो जाता है और छाती में बलगम जम जाता है। तो आज जो नुस्खा हम आपको बताएंगे उसके प्रयोग से आपकी छाती में जमी हुई बलगम भी निकल आएगी और आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, इससे पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर किसी भी भाई बहन ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आप तक हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। इस नुस्खे में आपको किस किस सामग्री की ज़रूरत होगी, तो दोस्तों नुस्खा नोट कर लीजिए। सबसे पहले आपको लेना है 1 गिलास पानी। उसके बाद आपको लेना है 60 से 70 ग्राम की मात्रा में गुड़। दोस्तों, गुड़ के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस होता है। आयुर्वेद के अनुसार गुड़ फेफड़ों में गर्मी पैदा करता है और श्वसन तंत्र तक फैल जाता है। गुड़ के प्रयोग से गला चिकना और मुलायम होता है और यह खांसी में आराम करता है। तो दोस्तों, अब आपको तीसरा इंग्रेडिएंट लेना है काली मिर्च। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ 10 से 15 काली मिर्च ले रहा हूँ। दोस्तों, काली मिर्च के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है जो खांसी को कंट्रोल करती है। उसके बाद आपको लेने हैं 4 से 5 तुलसी के पत्ते। दोस्तों, तुलसी के अंदर एक ऐसी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है जो आपके गले के इन्फेक्शन को कंट्रोल करेगी। तो दोस्तों, अब आपको इस पानी को 5 से 10 मिनट तक गैस पर उबालना है। ये सारी चीज़ें मिलाकर आपको इसका एक काढ़ा तैयार कर लेना है। जैसा कि दोस्तों मैंने ये काढ़ा पहले से ही बनाकर तैयार कर रखा है और अब यह काढ़ा गुनगुना हो जाए तब आपको इसका सेवन करना है। इसका सेवन आपको कम से कम 3 दिन तक करना है। इसके सेवन से आपकी सर्दी खांसी जुकाम की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाओगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ में बेल आइकन जरूर दबा दें, बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आप तक हमारी आने वाली हर वीडियो की जानकारी आप तक आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।